क्या हुआ बबली, जाना है? कहाँ जाओगी पागल? ये देखो। हाँ जी, कल रात स्टॉर्म आया था और ये देखें इतनी स्नो पड़ी है एक ही दिन में। ये देखें छत पे इसकी कितनी स्नो पड़ी है। ये हमारा वो जो बॉक्स था जिसमें हम चीज़ें स्टोर करते थे वो छुप ही गया है पूरा। ये देखें जनाब, ये आज मैं खाना डालने गया था तो मेरे पाँव जो हैं पूरे अंदर चले गए थे। ये देखें जी फ्रंट का हाल। ये जो शेर जो था जी वो छुप गया है, वो अब गर्मियों में ही निकलेगा। ये देखें इतनी स्नो पड़ी है और ये स्नो साफ़ करने में मुझे 2.5 घंटे लगे थे, जबकि मैंने स्नो ब्लोवर से किया था। लेकिन ये कि बैकयार्ड में जाने का रास्ता ही बंद हो गया। स्ट्रीट अभी तक साफ़ नहीं हुई है, यहाँ पे गाड़ियाँ बहुत फंसी हैं दिन के वक्त। गाड़ी आ तो रही है, अब देखें निकलती है कि नहीं। हाँ निकल जाएगी, डिफेंडर है। तो ये स्नो साफ़ करने में मुझे 2.5 घंटे लगे थे, लेकिन ये कि अल्लाह का शुक्र साफ़ हो गई। मेरे के ये पूरा रास्ता बंद हो गया यहाँ से। ओह